व्हाट्सअप मैसेज की आवाज़ नहीं आ रही। क्या आप भी जानना चाहते हैं हाउ टू फिक्स व्हाट्सअप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम? दोस्तों, अगर आपके पास कोई व्हाट्सअप का मैसेज आता है तो आपके पास उसकी जो आवाज़ है वो नहीं आ रही, यानी कि व्हाट्सअप का जो नोटिफिकेशन साउंड है वो बंद है, तो उसे आप कैसे ऑन करेंगे? तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। पूरा देखने तो आप किसी भी स्मार्टफोन के अंदर इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे मैं आपके लिए नई वीडियो लेके हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन में चला जाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और बताते हैं। देखो, सबसे पहले व्हाट्सअप का जो मैसेज की जो आवाज़ है वो नहीं आ रही है, उसे सॉल्व करने के लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। तो यहाँ पे आपको देखना है, यहाँ पे लिखना है डू नॉट, इस तरीके से। तो डू नॉट डिस्टर्ब का यहाँ ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर क्लिक करेंगे। ये आपको सबसे पहले बंद कर देना है, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद आप यहाँ बैक जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशंस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड का एक ऑप्शन मिलता है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये साइलेंट होगा। तो यहाँ पे आपको देखना है, ठीक है, इस तरीके से। इस तरीके से मैंने ये लगा दिया। इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन साउंड इस तरीके से लगा देना होगा, ठीक है, इस तरीके से मैंने आपको बताया है। तो और भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। जैसे कि मैं नीचे जाता हूँ, फिर यहाँ जाता हूँ, साउंड एंड वाइब्रेशंस पे क्लिक करता हूँ, तो आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन वाइब्रेशन पैटर्न इस तरीके से आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको और कुछ नहीं छेड़छाड़ करनी है, ठीक है, केवल वही करना है जो मैंने आपको बताया, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो डू नॉट डिस्टर्ब वाला यहाँ पे तो नहीं लगा हुआ है नोटिफिकेशन में, ठीक है, इस तरीके से। तो नोटिफिकेशन आप किस तरीके से आते हैं, इस तरीके से डिटेल्स में चाहते हैं तो यहाँ पे आपको शो होगी। अगर आप बिल्कुल हाफ चाहते हैं तो इस तरीके से शो होगी। तो डिटेल में चाहते हैं इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, नहीं तो इस पर क्लिक कर दीजिए पॉपअप वाली, ठीक है। तो फिलहाल लेता हूँ इस वीडियो में विदा। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। जय हिंद।